Assalamualaikum, dear students. We are going to start a new chapter, that is vitamin. I am Dr. Sayyid Irfan Raza. Vitamins can be classified into two major groups, or wo groups hain fat soluble vitamins and water soluble vitamins. Jo fat soluble vitamins hain, unko hum further divide kar sakte hain. There are four main fat soluble vitamins: vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. These are the four fat soluble vitamins. And the water soluble vitamins are vitamin C, vitamin B. This vitamin B is a complex of multiple vitamin B, which are vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B7, vitamin B9, and vitamin B12. We can divide vitamins. Vitamins को हम दो major groups में divide कर सकते हैं, that is fat soluble vitamin and water soluble vitamins. There are four fat soluble vitamins: vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. These are the four fat soluble vitamins. For their absorption, that is, if we take vitamin A, vitamin D, vitamin E, and vitamin K in diet, for their absorption from intestine, we must have fats. Only if we have fats, if we take all these vitamins, we must take fats along with these vitamins. ठीक है? Fats available होंगे तो ये fat soluble vitamins absorb हो सकेंगे. Similarly, हमारे पास water soluble vitamins जो हैं, they are vitamin C and vitamin B. Vitamin B is a complex of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vitamins. That is vitamin B1, B2, B3, B5, B7, B9 and B12. So, अगर हम इस lecture को देखें, तो we will study in detail about the chemistry of vitamin D only. We will study the absorption, transport and storage of vitamin D, synthesis, regulation, biochemical function of vitamin D. Vitamin D is more like a hormone. Nowadays, it is considered that this vitamin D is no more a vitamin. It functions like a hormone, and how it functions like a hormone, we will discuss in this lecture. We will see the recommended daily allowance of the vitamin D, and in the end we will see the deficiencies and some of the MCQs which are related to vitamin D. To attempt in the end the MCQs, you need to go through all the slides. Only then you will be able to attempt these MCQs, right? It will take only 20-25 minutes to go through this lecture. So, what are vitamins? First of all, it is very important to know the vitamins. And sometime there are some important questions from this portion as well. Ke vitamins kya hote hain? Vitamins are basically different forms of the same vitamin that have similar effects on health. For example, if we have a vitamin X, it can have two different forms, X1 and X2. These are the two different forms of this vitamin which have almost the same effects on the human body. So such type of vitamin forms are called vitamins. Sometime it can be defined as ke inka structure different hota hai, lekin inke functions same hote hain. So the question is ke vitamin D ke koi vitamins hain ya nahi hain. So yes, there are two vitamins of the vitamin D. These are the calciferol D2 in plants, and if it is plant, it is called ergocalciferol of the D2. And if it is animal, to phir animals ke andar calciferol jo hoga wo D3 hoga, and it is coal calciferol. So vitamin D ki two different types hain. Ergocalciferol exist in plants and coal calciferol D3 exist in animals. So this is the basic difference in the structure of or the chemistry of the vitamins. Yes, you can see here, this is the difference. Here there is a difference. This hydrogen is, or the methyl group is not present here. I think here it is hydrogen. This hydrogen is not present here. And this is the only difference between the D2 and D3 vitamins.
सो इफ समवन आस्क यू के विटामिन्स क्या होते हैं, तो देन यू विल रिप्लाई के विटामिन्स आर द टू डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ अ विटामिन विद अ केमिस्ट्री डिफरेंस बट हैविंग द सेम स्ट्रक्चर्स. तो इफ समवन आस्क यू के विटामिन डी के विटामिन्स कौन से हैं, तो अर्गो कैल्सिफ्रोल दैट इज D2 एंड कोल कैल्सिफ्रोल एनिमल में होता है D3. एंड देयर इज अ डिफरेंस ऑफ ओनली हाइड्रोजन व्हिच लाइज हेयर इन दिस ब्रांच. राइट जी. सो सनलाइट, अगर हमारी बॉडी के अंदर ये विटामिन ऐसा है कि जिस हमारे बॉडी इस विटामिन को खुद से सिंथेसाइज कर सकती है, बट द प्रिकर्सर शुड बी इन अवर स्किन. वो प्रिकर्सर क्या है अभी हम देखते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल, इफ यू हैव सनलाइट, यू हैव एक्सपोजर, डेली एक्सपोजर टू अर्ली मॉर्निंग सनलाइट और लेट ईव सनलाइट अगर आपकी है इन योर बॉडी, एक कोलेस्ट्रोल सिंथेसिस में एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट कोलेस्ट्रोल मेटाबॉलिज्म के अंदर जनरेट होता है, दैट इज 7-डी हाइड्रोकोलेस्ट्रोल. 7-डी हाइड्रोकोलेस्ट्रोल आपकी स्किन के अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट होता है. व्हेन देयर इज अ सनलाइट, इसके ऊपर ये सनलाइट पड़ेगी तो देन 7-हाइड्रोकैल्सिफिरोल विल बी कन्वर्टेड टू कोल कैल्सिफिरोल. एंड दिस कोल कैल्सिफिरोल इज द फंक्शनल और एक्टिव फॉर्म ऑफ द विटामिन डी. सो नाउ यू कैन सी हेयर इन दिस स्ट्रक्चर कि फॉर एग्जाम्पल इफ दिस इज द स्किन एंड दिस इज द विटामिन प्रिकर्सर दैट इज द 7-डी हाइड्रोक्सी कोलेस्ट्रोल आपकी स्किन के अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट होगा, तो सनलाइट जिस इसके ऊपर इफेक्ट करेगी तो देन इट विल बी कन्वर्टेड इनटू कोल कैल्सिफिरोल. दिस कोल कैल्सिफिरोल विल बी ट्रांसपोर्टेड टू लिवर. यहाँ पर फर्स्ट एंजाइम होगा जो इसकी हाइड्रोक्सीलेशन करेगा. ठीक है, इसकी फर्स्ट हाइड्रोक्सीलेशन होगी लिवर के अंदर तो, और वो होगी 25 नंबर कार्बन के ऊपर. सो इट इज कॉल्ड 25-हाइड्रोक्सी. ठीक है, 25 नंबर कार्बन के ऊपर हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऐड होगा इन द लिवर. देन फ्रॉम हेयर इट विल मूव टू किडनी जहां पर सेकेंड हाइड्रोक्सीलेशन होगी. अब फर्स्ट हाइड्रोक्सीलेशन कहां पर हुई थी, कार्बन नंबर 25 के ऊपर. सेकेंड हाइड्रोक्सीलेशन किडनी के अंदर होगी दैट इज, और वो होगी कार्बन नंबर 1 के ऊपर. नाउ डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास जो 7-डी हाइड्रोक्सी कोल कैल्सिफिरोल था इसकी टू पोजीशंस के ऊपर हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऐड कर दिए गए हैं. एक है कार्बन नंबर 25 और एक है कार्बन नंबर 1. सो इट इज कॉल्ड 1-2-5-डाईहाइड्रोक्सी कोल कैल्सिफिरोल या एक्टिव फॉर्म ऑफ द डी, विटामिन डी. और अब यहां से ये मूव करेगा. सो इसकी एब्जॉर्प्शन किस तरह होती है, तो डियर स्टूडेंट्स आप ये देखिए कि विटामिन डी इन डाइट अगर फॉर एग्जांपल है, जैसे फिश के अंदर है, फैटी फिश जो होती है उसमें सम अमाउंट इन द एग एंड मिल्क एज वेल, तो विटामिन डी आपकी एब्जॉर्प्शन होगी इन द इंटेस्टाइन. इंटेस्टाइन में जैसे अगर ये इंटेस्टाइन में आएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो यहां पर एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट होना चाहिए दैट इज बाइल. अगर आपका इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट बाइल प्रेजेंट है तो ओनली देन इट कैन बी एब्जॉर्ब. इफ देयर इज लेस आर नो बाइल देन विटामिन डी माइट नॉट बी एब्जॉर्ब फ्रॉम इंटेस्टाइन. अब वंस इट इज प्रेजेंट एंड इट इज एब्जॉर्ब, इट विल मूव टू लिम्फ सराउंडिंग द लिम्फेटिक सिस्टम में, सराउंडिंग द इंटेस्टाइन. लिम्फ में मूव करेगा, फ्रॉम द लिम्फ इट विल एंटर इन टू द ब्लड स्ट्रीम. ब्लड स्ट्रीम के अंदर एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोटीन होगी दैट इज α2 ग्लोबुलिन. ये आपके सामने लिखी हुई है α2 ग्लोबुलिन. आफ्टर α2 ग्लोबुलिन प्रेजेंट होगी तो जो विटामिन डी एब्जॉर्ब हुई है, सर्कुलेशन में आई है, वो इसके साथ एलॉय बनाएगी. दैट इज इट विल बी द विटामिन डी विल बी ज्वाइंट विद द α2 ग्लोबुलिन, कंजुगेट हो जाएगी एंड दिस कंजुगेटेड विटामिन डी जो है ये मूव करेगा. सो वंस अगेन हम इसको बताते हैं कि डाइट के अंदर आपका विटामिन डी इंटेस्टाइन में गया. इंटेस्टाइन में इंपॉर्टेंट कंपोनेंट बाइल है, बाइल से ये एब्सॉर्ब होगा, लिम्फ में जाएगा. फ्रॉम द लिम्फ इट विल एंटर इन टू द ब्लड स्ट्रीम. इन द ब्लड स्ट्रीम देर इज अनदर इंपॉर्टेंट कंपोनेंट दैट इज अल्फा टू जी दैट इज ग्लोबुलिन. जिसके साथ ये कंजुगेट करके मूव करेगी टुवर्ड्स लिवर. अब विटामिन इंटेस्टाइन के अंदर सबसे पहली जो प्री रिक्वेजिट हमारी रिक्वायरमेंट है दैट इज बाइल, जो हमने यहां पर रखा है.
देन इट विल मूव इनटू द लिम्फ, और लिम्फ से आगे हमारे पास सर्कुलेशन में आएगा, ब्लड स्ट्रीम में आएगा. तो यहां पर इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कौन सा है, दैट इज अल्फा 2 जी. सो दैट्स व्हाई हियर इट इज मेंशन अल्फा 2 जी. सो हम वी कैन से दैट फॉर विटामिन डी एब्जॉर्प्शन वी मस्ट हैव बाइल एंड अल्फा 2 ग्लोबुलिन. दीज आर द टू इंपॉर्टेंट बेसिक रिक्वायरमेंट्स फॉर द एब्जॉर्प्शन ऑफ विटामिन डी. सो नाउ अगेन हम इसकी एक्टिवेशन या इसकी सिंथेसिस को देखते हैं. दिस इज द स्किन एपिडर्मिस. तो यहां पर हमारे पास 7-D-hydrocholesterol प्रेजेंट है, जो कि कोलेस्ट्रोल मेटाबॉलिज्म का इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है. ड्यूरिंग कोल कैल्सिफिरोल सिंथेसिस इसके ऊपर सनलाइट आएगी, इट विल बी कन्वर्टेड टू कोल कैल्सिफिरोल, दैट इज विटामिन डी 3. अब एक तो फूड से आ रहा है और एक सनलाइट से आ रहा है. तो सनलाइट का सोर्स जो है वो ये चैनल होगा 7-D-hydroxycholesterol कैल्सिफिरोल से कोल कैल्सिफिरोल, दैट इज विटामिन डी 3. अब हमने बात की थी कि यहां से ये एंटर होगा लिवर में, और लिवर में फर्स्ट हाइड्रोक्सीलेशन होगी हमने कहा था कार्बन नंबर 25 के ऊपर, हाइड्रोक्सीकोल कैल्सिफिरोल. एंड ये काम लिवर में हो रहा है, हेपेटोसाइट्स में, ब्रेन एंड पेरिसाइट्स के अंदर भी प्रेजेंट हो सकता है, और यहां पर हाइड्रोक्सीलेज एंजाइम काम करेगा. तो ये बन जाएगा 2,5-hydroxyvitamin D3, मेजर स्टोरेज फार्म है और सर्कुलेशन में जा सकता है. सेकेंड ये किडनी के अंदर जाएगा और न्यूरॉन्स के अंदर भी 25-hydroxycholesterol कैल्सिफ्रोल 1-hydroxylase एंजाइम काम करेगा, और अब ये बन जाएगा सेकेंड हाइड्रोक्सीलेशन के बाद 1,2,5-dihydroxyvitamin और कैल्सिफ्रोल, विच इज द एक्टिव फॉर्म ऑफ द विटामिन डी. सो ये हमारे पास कार्बन नंबर 1 के ऊपर हाइड्रोक्सीलेशन है, ये कार्बन नंबर 3 के ऊपर हाइड्रोक्सीलेशन है, और ये हमारे पास कार्बन नंबर 25 के ऊपर हाइड्रोक्सीलेशन है. बेसिकली 3 हाइड्रोक्सीलेशन होती हैं. विटामिन डी के फंक्शंस के ऊपर डियर स्टूडेंट्स आए, तो विटामिन डी के फंक्शंस में इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि ये बोन की हेल्थ के ऊपर अपना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. इंटेस्टाइन के अंदर इसका रोल है, किडनी के अंदर, एंड 2,4-2,5-dihydroxycholesterol कैल्सिफिरोल का अपना एक फंक्शन है. सो हम कहते हैं कि कैल्सिफिरोल, हमने यहां पर समराइज किया एंड पॉइंट को, इसको गौर से सुनिए. कैल्सिफिरोल जो है इट अपटेक द कैल्सियम, दैट इज कैल्सियम अपटेक को इंक्रीज करेगा, दैट और कैल्सियम अपटेक इंक्रीज होगी तो कैल्सियम फॉस्फेट टोटल अपटेक इंक्रीज हो जाएगी फ्रॉम द इंटेस्टाइन. कैल्सिफिरोल अलॉन्ग विद पीटीएच पैराथायराइड हार्मोन, पीटीएच स्टैंड फॉर पैराथायराइड हार्मोन. सो कैल्सिफिरोल एंड पैराथायराइड हार्मोन मिल के काम करते हैं और ये इंक्रीज कर देंगे मोबिलाइजेशन ऑफ कैल्सियम एंड फॉस्फेट इन द सर्कुलेशन एंड इन द बोन एंड द बॉडी. सही है. अब ये जैसे अगर मोबिलाइजेशन इंक्रीज होगी तो इट कॉजेज मोर कैल्सियम, प्लाज्मा कैल्सियम एंड फॉस्फेट लेवल्स ये हमारे पास प्लाज्मा के अंदर एंटर हो गए फ्रॉम द बोन एंड फ्रॉम द इंटेस्टाइन, राइट. तो ये हमारे पास कैल्सिफिरोल का फर्स्ट फंक्शन है कि इट इंक्रीजेस द अपटेक ऑफ कैल्सियम, रिजल्टेंट कैल्सियम फॉस्फेट इंक्रीज होगा और पीटीएच के साथ कैल्सी ट्रायोल मिल के मोबिलाइजेशन ऑफ कैल्सियम फॉस्फेट करेगा और प्लाज्मा लेवल के अंदर इंक्रीज होगा. कैल्सियम कैल्सी ट्रायोल जो है इट इंक्रीज द कैल्सियम एंड फॉस्फेट एब्जॉर्प्शन एंड कैल्सी ट्रायोल रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनता है. अब दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है. अगर आपके सर्कुलेशन के अंदर कैल्सियम डाउन है तो कैल्सी ट्रायोल क्या करेगा कि रिसेप्टर के ऊपर जाकर बाइंड करेगा. कौन से रिसेप्टर के ऊपर? सेल्स के रिसेप्टर के ऊपर ये बाइंड करेगा और यहां पर ट्रांसक्रिप्शन और ये रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनाएगा, दैट इज कैल्सी ट्रायोल अलॉन्ग विद द रिसेप्टर. अगर हम ये बात करें कि यहां पर अगर हमारे पास ये रिसेप्टर है, वाई शेप्ड रिसेप्टर है, और यहां पर कैल्सी ट्रायोल आकर बाइंड करेगा तो ये कैल्सियम कैल्सी ट्रायोल रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बन जाएगा विच एक्ट्स लाइक अ ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर. सो दिस कैल्सियम बाइंडिंग प्रोटीन को जनरेट करेगा. कैल्सियम बाइंडिंग प्रोटीन इज टर्म्ड एज CBP. ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर न्यूक्लियस में जाएगा और कैल्सियम बाइंडिंग प्रोटीन की ट्रांसलेशन करवाएगा, रिजल्टेंटली कैल्सियम अपटेक इंक्रीज हो जाएगा. सो दूसरी सूरत में अगर आपसे कोई ये पूछता है कि कैल्सियम प्लाज्मा कैल्सियम लेवल या सर्कुलेटरी कैल्सियम लेवल डाउन है तो फिर क्या होगा, कैल्सी ट्रायोल जाकर रिसेप्टर पर बाइंड करेगा, रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनाएगा
रिजल्टेंटली कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन जनरेट होगी और ये इंटेस्टाइन से कैल्शियम को अपटेक करवाएगी। सही है जी। कैल्सीट्राइओल डाउन एक्सक्रीशन ऑफ कैल्शियम एंड फास्फेट। कैल्सीट्राइओल, अच्छा, इसका रीनल के अंदर क्या काम है? दिस इज हैपनिंग इन द बोन। अब रीनल सिस्टम में कैल्सीट्राइओल इसकी एक्सक्रीशन ऑफ द कैल्शियम फास्फेट को डाउन रेगुलेट करेगी। अगर यूरिन के अंदर कैल्शियम एंड फास्फेट रिलीज हो रहा है तो उसको ये ब्लॉक कर देगी। सो फर्स्ट एक्शन इंटेस्टाइन में है, सेकेंड ये इसका मोड ऑफ एक्शन जो है वो बोन के अंदर है, थर्ड हमारे पास रीनल के अंदर है, किडनी के अंदर है। ठीक है। अब यहाँ पर रीअब्जॉर्प्शन, एक तो इसके एक्सक्रीशन को ब्लॉक करेगा, दूसरा अगर कोई यूरिन ब्लैडर में, यूरिन जो डक्ट के अंदर मूव कर रहा है वहाँ से कैल्शियम फास्फेट रिलीज भी हो रहा है तो उसको रीअब्जॉर्ब करवाएगा। सो पीटीएच एंड डाउन फास्फेट, यानी कि अगर पैराथायरॉयड हार्मोन और फास्फेट लेवल डाउन हुआ हुआ है तो इट विल, कैल्सीट्राइओल क्या करेगा? इट विल इंक्रीज द कैल्शियम एंड फास्फेट। सो ये पीटीएच एंड कैल्सीट्राइओल साइड बाय साइड काम करते हैं। ठीक है। अब सम टाइम ये होता है कि बॉडी के अंदर आपका कैल्सीट्राइओल की कॉन्सेंट्रेशन, रिक्वायर्ड कॉन्सेंट्रेशन पूरी है तो इट्स हैपनिंग इन द रीनल सिस्टम, दैट इज किडनी के अंदर ये काम हो रहा है कि आप 2,4,2,5 डाईहाइड्रोक्सी कैल्सीट्राइओल बनाता है जो कि इनएक्टिव फॉर्म है और उसको सेव कर दिया जाता है। सो सिंथिसाइज इन द किडनी बाई 2,4-हाइड्रोक्सीलेज और वेन कैल्सीट्राइओल कॉन्सेंट्रेशन इज एनफ किडनी प्रोड्यूसेस इट, दैट इज जैसे अगर कैल्सीट्राइओल एक्टिव फॉर्म एनफ है तो फिर एक्टिव फॉर्म को फर्दर कैल्सीट्राइओल को जनरेट करने की जरूरत नहीं है। देन व्हाट विल हैपन के 2,4,2,5-डाईहाइड्रोक्सी कैल्सीट्राइओल जो है इसमें कन्वर्ट करेगा किडनी में विद द हेल्प ऑफ 2,4-डाईहाइड्रोक्सीलेज, हाइड्रोक्सीलेज, रिजल्टेंटली इनएक्टिव वाइटामिन डी जनरेट होगा। नाउ डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास सोर्सेज ऑफ वाइटामिन डी के कौन से हैं? सबसे पहले हम आरडीए देखते हैं। तो आरडीए डिपेंड करती है टू एनवायरमेंट्स के ऊपर। व्हेन अ पर्सन इज लिविंग इन शेडोड लाइफ या इनडोर है, वो ज्यादा सन एक्सपोजर नहीं है तो डेली आपको 10 माइक्रोग्राम और 400 इंटरनेशनल यूनिट ऑफ वाइटामिन डी इज रिक्वायर्ड। बट इफ अ पर्सन इज इन ओपन एनवायरमेंट में सन एक्सपोजर होता है तो देन ओनली 200 इंटरनेशनल यूनिट्स और 5 माइक्रोग्राम इज एनफ। एडेबल सोर्सेज में देखें तो हमारे पास फैटी फिश बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसी फिश जिसमें फैट्स होते हैं, फिश लिवर ऑयल के कैप्सूल्स मिलते हैं, एग योक के अंदर, मिल्क के अंदर। बॉडी कैन बी प्रोवाइडेड वाइटामिन डी बाई डाइट, यूवी लाइट एंड फोर्टिफाइड, जो हमारे पास फोर्टिफिकेशन ऑफ फूड है वो फूड जिसके अंदर हम मिनरल्स ऐड कर देते हैं, तो वाइटामिन डी एडेड फूड जो होगी वहां से भी हमें वाइटामिन डी मिल सकती है। सो अगर हम इसकी डेफिशिएंसीज को देखें तो वाइटामिन डी डेफिशिएंसी इन चिल्ड्रन में आप देखेंगे तो हमारे पास, सॉरी, चिल्ड्रन में डिप्रेशन ऑफ मूड चेंजेस, दैट इज वैसे ही मूड लो रहेगा, मूड चेंजेस आपको नजर आएंगे बिकॉज ऑफ द, क्योंकि आपकी बॉडी के अंदर वीकनेस है, फटीग है तो डिप्रेशन काज हो सकता है, फटीग काज हो सकती है, फ्रीक्वेंट इलनेस और इन्फेक्शंस हो सकते हैं क्योंकि आपका इम्यून सिस्टम वीक होगा, इम्पेयर्ड ग्रोथ इन चिल्ड्रन, आपकी बाउड लेग्स हो सकती हैं, एक्सट्रीम कंडीशन में जाके आपकी बोन की हेल्थ डैमेज होगी, स्लो वुड हीलिंग होगी, दीज आर द इम्पॉर्टेंट फंक्शंस इन चिल्ड्रन। बट इन एडल्ट अगर आप देखते हैं वाइटामिन डी डेफिशिएंसी के सिम्टम्स तो डिप्रेशन, मूड चेंजेस बहुत ज्यादा होंगी, फटीग होगी बॉडी के अंदर, पेन होगा, फ्रीक्वेंटली इलनेस और इन्फेक्शंस होंगे, इम्पेयर्ड ग्रोथ इन चिल्ड्रन, स्लो वुड हीलिंग होगी एंड बोन पेन एंड मसल वीकनेस होगी, क्रोनिक पेन बॉडी के अंदर बहुत ज्यादा होगा, अगर कोई सर्जरी है, बोन फ्रैक्चर्स हुए हुए हैं कुछ है तो वहां से हो सकता है, बोन लॉस, ऑस्टियोपोरोसिस होगी, दिस इज द इनिशियल स्टेज एंड दिस इज द फाइनल स्टेज बिकॉज कैल्शियम डिपॉजिट्स को कैल्सीट्राइओल बोन से रिमूव करके यहाँ से उठा के प्लाज्मा में लेके जाएगी तो आपकी बोन हेल्थ डिटोरिएट होती रहेगी। सो दीज आर सम ऑफ द डेफिशिएंसी सिम्टम्स ऑफ वाइटामिन डी। नाउ वी टेक अ सिनेरियो। डियर स्टूडेंट्स, 45-year-old वुमेन प्रेजेंट टू द क्लिनिक विद कंप्लेन्ट्स ऑफ पर्सिस्टेंट फटीग, मसल वीकनेस एंड लोअर बैक पेन फॉर द पास्ट फ्यू मंथ्स। शी ऑल्सो मैंशंस दैट शी हैज बिन फीलिंग इंक्रीजिंगली डिप्रेस्ड एंड हैज नोटिस्ड हर हेयर थिनिंग। डिस्पाइट अ हेल्दी डाइट शी हैज हैड टू एपिसोड्स ऑफ कैचिंग द फ्लू इन द पास्ट 6 मंथ। इम्यून सिस्टम वीक हुआ है, विच इज अनयूजल फॉर हर।
अब आपने हिस्ट्री लेनी है उसकी, तो आप सबसे पहले उसकी डेली लाइफ के बारे में, उसकी रूममेट के बारे में, उसकी जॉब के बारे में, हाउसवाइफ है, आउटगोइंग है, क्या करती है, तो हमें पता चला लिमिटेड एक्सपोजर टू सनलाइट है. हाउसवाइफ है, घर के अंदर रहती हैं. फिजिकल एग्जामिनेशन अनरिमार्केबल है, एक्सेप्ट के बॉडी एक्स हैं, फटीग हो सकती है. लैब्स हम ऑर्डर करेंगे, सीरम विटामिन डी एंड कैल्शियम. फाइंडिंग्स हमारे पास आई 10-12 नैनोग्राम पर एमएल, और अगर हम नॉर्मल रेंज देखें तो इट मस्ट बी 30-100 नैनोग्राम पर एमएल या नैनोमोल्स पर लीटर में भी वैल्यूज हैं. इनसफिशिएंसी ये है, और डेफिशिएंसी में लेस देन 20 है, तो इट इज श्योर शॉर्ट डेफिशिएंसी थी. शी इज सफरिंग फ्रॉम लो लेवल ऑफ विटामिन डी डेफिशिएंसी, ये उसको सफर कर रही है. दैट्स व्हाई हेयर थिनिंग काज हो रही है, इन्फेक्शन हो रहे हैं, बॉडी एक्स हैं, फटीग है, लो मूड है. ऑल्सो ऑल दीज आर द सिम्टम्स. तो हम उसको फॉलोअप के लिए कहेंगे, हम उसको प्रेस्क्राइब करेंगे वाइटामिन डी कैप्सूल्स जो हैं वो, या वाइटामिन डी डोजेज में देंगे. ओपन एयर या सनलाइट में हम उनसे कहेंगे कि इन द मॉर्निंग और इन द इवनिंग वो मूव करेंगे, इंटेंस लाइट में नहीं बैठते. सो सम ऑफ द एमसीक्यूज, अ 65 ईयर ओल्ड मेल प्रेजेंट्स विद क्रोनिक लोअर बैक पेन, मसल वीकनेस एंड फटीग. ही स्पेंड्स मोस्ट ऑफ हिज टाइम इनडोर. ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, बिकॉज विटामिन डी आपकी स्किन के अंदर सिंथेसिस नहीं हो रही. एंड अवॉइड्स डेरी, यानी कि मिल्क इनटेक उसका नहीं है ड्यू टू लैक्टोज इंटॉलरेंस. ब्लड टेस्ट शो लो कैल्शियम एंड विटामिन डी लेवल्स. विच ऑफ द फॉलोइंग बेस्ट एक्सप्लेन्स द पेशेंट सिम्टम्स. तो हाइपर कैल्सीमिया ड्यू टू एक्सेसिव विटामिन डी, डिक्रीज्ड कैल्शियम एब्जॉर्प्शन ड्यू टू विटामिन डी डेफिशिएंसी, इंक्रीज्ड फास्फोरस एब्जॉर्प्शन ड्यू टू विटामिन डी टॉक्सिसिटी, ओवर प्रोडक्शन ऑफ. अच्छा, हमने इसको टच नहीं किया विटामिन डी टॉक्सिसिटी को. इफ यू आर टेकिंग इन फॉर एग्जांपल 2 लाख यूनिट्स पर वीक एंड यू आर कंटिन्यूसली टेकिंग इन फॉर 2 मंथ्स, तो फिर आपकी विटामिन डी टॉक्सिसिटी भी हो जाएगी, आपको टैकीकार्डिया फील होगा, रिदमिया फील होगा. सो ओवर प्रोडक्शन ऑफ 1-5 हाइड्रोक्सी विटामिन डी एंड हाइपर फास्फाटीमिया ड्यू टू रिड्यूस पैराथायरॉयड हार्मोन. तो मेरा ख्याल है कि ये 2-3 ऑप्शन तो वैसे ही रूल आउट हो जाते हैं, इन्हीं में से कोई होगा. मुझे आप काइंडली एबीसी में से आंसर कीजिए. दिस इज द नेक्स्ट क्वेश्चन. 5 ईयर्स ओल्ड चाइल्ड प्रेजेंट्स विद बोइंग ऑफ द डिलेड ग्रोथ एंड डेंटल एबनॉर्मैलिटीज. द चिल्ड्रन द चाइल्ड्स पेरेंट्स रिपोर्ट दैट द कंज्यूम्स मिनिमल डेयरी प्रोडक्ट्स एंड डज नॉट प्ले outdoors often, sunlight में move नहीं करता. Blood tests show that low level of vitamin D. Which of the following condition is most likely responsible for these findings? Osteomalacia है, rickets है, osteoporosis है, Paget's disease है, या hyperparathyroidism है. तो इसको है क्या, bowed legs है, ठीक है, bowing of the legs है, bowed legs है, delayed growth है. तो इसकी इससे related कौन सी ऐसी यहाँ पर osteomalacia, rickets है, कौन सी टर्मिनोलॉजी आप यूज करेंगे इसके लिए, इस इन दो चीजों के लिए, बाउड लेग्स एंड डिलेड ग्रोथ. तो आप इसका आंसर दीजिए प्लीज. द थर्ड क्वेश्चन इज, अ 50 ईयर्स ओल्ड पोस्ट मेनोपॉजल वुमेन इज कंसर्न अबाउट हर रिस्क ऑफ ऑस्टियोपोरोसिस. अमूमन होता है कैल्शियम इनटेक मल्टीपल प्रेगनेंसीज के रिजल्ट में, या लो लेवल ऑफ मिल्क एंड एग इनटेक नहीं हो, डाइट डेफिशिएंसी हो, तो ऑस्टियोपोरोसिस या जेनेटिक समटाइम फैक्टर्स होते हैं उसमें, ऑस्टियोपोरोसिस फैमिलीज में रन कर रहा होता है. हर फिजिशियन रिकमेंड्स इंक्रीजिंग हर डाइटरी इनटेक फॉर विटामिन डी अकॉर्डिंग टू द रिकमेंडेड डेयरी अलाउंस RDA. व्हाट इज द अप्रोप्रिएट डेली इनटेक ऑफ विटामिन डी फॉर दिस पेशेंट टू मेंटेन हेल्दी बोन्स. तो 200 इंटरनेशनल यूनिट्स हैं, 400 इंजेक्शन यूनिट्स हैं, 600 है, 800 है, या 1000 इंटरनेशनल यूनिट्स पर डे है. तो आप मुझे इसका प्लीज आंसर कीजिए. दीज आर द 3 MCQs. डियर स्टूडेंट्स, इफ यू हैव एनी अदर क्वेश्चंस, इफ यू हैव एनी क्वेरीज, यू कैन प्लीज मेंशन इन द कमेंट्स एंड आई विल रिप्लाई. थैंक यू सो मच एंड वेट फॉर द सेकंड विटामिन प्लीज. थैंक